हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग अ फोटोग्राफ पोएम रिटन बाय शर्ले टैलसन के बारे में मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। दिस वन पोएम द फोटोग्राफ वॉज पेस्टेड ऑन अ कार्डबोर्ड एंड शोज द टू गर्ल कजिन्स। हर नेम वॉज बैटी एंड डॉली हु वेंट पैडलिंग इन द सेंस स्वैम इन द सी विद द पोएटिस मदर। Each one of them holding one of the hands of the poet's mother, and the big one girl was about some 12 years at that time. Her uncle had a camera. They all were stood with a smiling facing to the camera, and they pushed their hair aside to smile. The photograph present three smiling faces. The face of poet's mother is a sweet one. It was a time of before she was born. Their feet, which were being washed by the sea water for a very short time, have been photographed along with the sea, which appears to have changed less. The poet indirectly hints that her mother's face has changed over the years. After the lapse of time, say some 20 or 30 years later, the poet's mother would laugh at the snapshot. She referred the photograph and collected her cousins Betty and Dolly's had dressed themselves for the beach when they went on the sea holiday. Her laughter is a real pleasant for the poet. It's a precious memory for her. Both her holiday and her laughter are amazing in an ironic way, as they are linked with her loss, which requires a forced state freedom for pain. Now the poet's mother is dead for nearly as many years as that girl in the picture lived. The poets feel at a loss of words to comment on this event, her death. It's a solemn moment, and its silence makes her silent. So the poet is pays a tribute to her mother. It is the old photograph that moves her silence. Now, I'm explaining you this poem by reading each one line, okay? The cardboard shows me how it was when the two girl cousins went paddling. Ye cardboard, that means thick paper, shows that the two girl cousins who were walking, otherwise swam in the sea. Each one holding one of my mother's hand. It means both the girls were holding her mother, our author's mother's hand. And she, the big girl, some 12 years or so. That means her mother, our author's mother, were maybe 12 years old. All three stood still to smile through their hair at the uncles with the camera. All the three girls who are opposite All three stood still to smile through their hair. That means जो तीनों लड़कियाँ खड़ी हैं वो अपने फेस से बाल हटा रही है और स्माइल कर रही है अपने अंकल के सामने टू द कैमरा फेसिंग. अ स्वीट फेस माई मदर दैट वॉज बिफोर आई वॉज बर्न. मेरी माता मेरे जन्म से पहले उनका फेस बहुत ज़्यादा ही स्वीट है. एंड द सी विच अपियर्स टू हैव चेंज लेस washed their terribly transient feet. That means के समंदर जो अभी भी बदला नहीं है, पर जो पानी है वो मेरी माता के उन लोगों के पैरों को transient, that means temporarily, उनके पैरों को अभी भी वो पानी छू रहा है. वो पानी समंदर के किनारे वो खड़े हैं तो पानी उनके पैरों को छू रहा है, उनके पैर दिख रहे हैं, समंदर भी दिख रहा है, बट चेंज क्या हुआ है, द सर्कमटेंसेस. उनकी माता भी हयात नहीं है, वो जिंदा नहीं है.
समंदर तो वैसे का वैसा है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं आया है. सम 20-30 ईयर्स लेटर शी हैड ए लाफ एट द स्नैपशॉट. अभी हमारी ऑथर ये फ़ोटो देख रही है, मतलब कि 20-30 ईयर्स पहले जब ये फ़ोटो देख के उनकी माता हंसती थी. एट द स्नैपशॉट दैट मीन्स फोटोग्राफ सी बैटी एंड डॉली. और साथ में वो क्या कहती थी कि बैटी एंड डॉली को देखो, उनकी माता कहती थी. शी वुड से, वो कहती थी द सी एंड द लुक हाउ द ड्रेस अस फॉर द बीच. और हमें वो बताती थी कि हम लोग बीच पे जाने के लिए कैसे कपड़े पहन के हम लोग तैयार हुए थे. द सी हॉलीडे वॉज हर पास्ट माइंड हर लाफ्टर. मतलब समंदर के किनारे बीच पे जाना उनका पास्ट था, लेकिन ये सारी बातें जो मुझे मेरी माँ ने बताई थी अब मेरा पास्ट है. माइन इज हर लाफ्टर, मतलब कि उनकी जो हंसी थी, मतलब 20-30 ईयर्स पहले जब ये बात माँ बताती थी, अब उनकी माँ हयात नहीं है. तो ये फोटोग्राफ में से वो देख के जो हंसी उनको याद आ रही है, ये अभी ऑथर की माता के लिए वो पास्ट है उनका. बोथ वेर दैट मीन्स एक्सप्रेशन अम्यूज्ड एंड डिसअपॉइंटेड एक्सप्रेशन वेरी विद द लेबर्स ईज ऑफ लॉस. लेबर दैट मीन्स हार्ड वर्क, ईज मतलब ईजीली. एक ऐसा एक्सप्रेशन है, एक ऐसा फोर्स है कि वो एक खुशी भी है, फोटो को देख के खुशी भी हो रही है, साथ में उनको दुख भी हो रहा है. मिक्सचर उनके एक्सप्रेशन है, क्योंकि फोटो देख के उनकी माँ याद आ रही, लेकिन अभी उनकी माँ हयात उनके पास नहीं है. नाउ शी हैज़ बीन डेड नियरली एज मैनी ईयर्स एज दैट गर्ल लिव्ड. ये जो फोटो में वो गर्ल दिख रही थी उसके हिसाब से ही, मतलब वो जो गर्ल तब 12 ईयर्स की थी, अभी 20-30 ईयर्स मतलब बहुत सालों, नियरली एज मैनी ईयर्स की बहुत साल पहले ही मेरी माँ गुजर गई, वो अभी जिंदा नहीं है. एंड ऑफ दिस सर्कमटेंसेज देर इज़ नथिंग टू से एट ऑल, इट्स अ साइलेंस एंड साइलेंस. अब इसमें कुछ भी नहीं कह सकती हूँ. उनका इस पृथ्वी पे नहीं होना, जो हयात नहीं है, वो देख के मैं और कुछ नहीं कह पा रही हूँ, सिर्फ साइलेंस ही साइलेंस है. और ये मेरा साइलेंस क्या है, मेरी माता को मेरा ट्रिब्यूट है. उनके फ़ोटो के द्वारा मेरा जो साइलेंस है उनको मैं ट्रिब्यूट दे रही हूँ. ठीक है, ये हमारा पोएम है. आई होप यू ऑल वर अंडरस्टैंड दिस वन पोएम. ओके, थैंक यू सो मच.